हेलो गाइस, आज हम आपको ऐसा देसी नुस्खा बताएंगे जिसको खांसी, बलगम, जमाव और कफ जमा रहता है। उसके लिए हमने एक पैन में पानी लेंगे और कुड़ लेंगे। उसमें हरी इलायची पाउडर और अजवाइन और उसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे और सेंधा नमक, और उसमें हम डालेंगे अदरक का पाउडर। अब हम इसको 8 से 10 मिनट पकाएंगे। पकाने के बाद हम रोज़ 1 चम्मच सुबह और शाम गुनगुने पानी में लेंगे। 2 से 3 दिन में जमी हुई सर्दी, कफ सब ठीक हो जाएगा और खांसी भी।